So in the last class, I was discussing simplex method, you know? So I took one problem and I explained that how we can solve linear programming problem using simplex method. So the algorithm is simple. In problem itself, I explained the algorithm. So let me explain again what is simplex algorithm. Then I will take some more problems. Simplex algorithm means what are the steps we will take whenever we are solving the problem using this method. Problem, the concept of problem, simplex method is same as I told you. Like in graphical method, we do by taking vertices, you know, and we try to find the optimal value. We move from one vertex to another vertex to find the optimum value. Ye to karte the graphical method mein. Firstly, we mark all the corner points, you know, vertices, and then we find the value at each vertex. Jis vertex to maximum ya minimum value aayi thi, that was your optimum value. So we were moving from one vertex to another vertex, and then another, you know, in your graphical method. If you have a convex feasible region. Same thing here. We will be moving from one vertex to another vertex by this simplex method in search of optimal solution. So, isme firstly we will take the basic solution. So, first thing we assume that initial basic feasible solution always exists. This is our assumption. We assume that initial basic feasible solution. Initial basic feasible solution, इसको मैं IBFS लिख सकता हूँ शॉर्ट में, always exist. Initial basic feasible solution क्या था? जो हम n minus m variables को zero put करेंगे, है ना? You will be having n unknowns, n variables, unknown variables, and m equations, m constraints जिसे बोलते हैं. क्योंकि एलपीपी के कॉन्सेप्ट में बात कर रहा हूं मैं, तो आई एम टेकिंग एन वेरिएबल्स एम कॉन्स्टेंट्स. तो क्या करते हैं, यू विल बी पुटिंग एन माइनस एम वेरिएबल्स टू जीरो, ये तो होगा. तो जो रेस्ट ऑफ द वेरिएबल होंगे दे विल कॉल्ड बेसिक वेरिएबल्स. तो अब जो सॉल्यूशन निकल के आता है इट इज कॉल्ड बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन. तो वी आर एज्यूमिंग कि इनिशियल बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन ऑलवेज एग्जिस्ट. मींस व्हेन यू आर पुटिंग एन माइनस एम वेरिएबल्स टू जीरो एंड देन सॉल्विंग द सिस्टम. So step number one, first step is what? Objective function should be always, objective function should be of maximum type. ये हमेशा maximum type होना चाहिए. हमेशा objective function को maximum लेके solve करेंगे. If not, then convert it into कन्वर्ट बाय यूजिंग, एज आई टोल्ड यू कि मिनिमम को हम कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं. मिनिमम ऑफ जेड इज इक्वल टू माइनस टाइम्स ऑफ मैक्सिमम ऑफ माइनस जेड. मींस व्हाट, कि जो भी आपके पास ऑब्जेक्टिव फंक्शन होगा उसमें माइनस से मल्टीप्लाई करके आप मैक्सिमाइज बना लेंगे, और फिर जो फाइनल आंसर आएगा उसमें माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको वही मिल जाएगी वैल्यू, है ना. मैक्सिमाइज क्यों होना चाहिए, बिकॉज we will be always try to use the select variables. Select variable से क्या फायदा होगा कि आपको जो identity matrix मिलेगी वो easily मिल जाएगी. Last problem हमने करी थी तो आपको याद होगा कि उसमें हमें identity matrix चाहिए थी, तो select variables का option क्या आ रहा था आपके पास, one, है ना. तो वो one होने की वजह से you will be getting identity matrix easily. अगर वो minimization problem होगी less than equal to type की, तो आपको surplus variable यहाँ पे minus लेना पड़ेगा, some minus surplus variable. इसका कोएफिशिएंट क्या होगा, माइनस वन. तो यू विल नॉट गेट आइडेंटिटी मैट्रिक्स. इसलिए हम क्या करेंगे, इससे पहले ही सबको ग्रेटर देन इक्वल टू साइन में माइनस करना पड़ेगा, है ना. तो हम इसलिए सबको मैक्सिमाइज करके इनइक्वलिटीज को लेस कर देंगे ताकि हमें इनिशियल बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन इजीली मिल जाए, है ना. इसे मैं प्रॉब्लम में फिर एक्सप्लेन करूंगा इस मेथड, इस स्टेप को. फर्स्ट थिंग कीप इन माइंड, ऑलवेज प्रॉब्लम शुड बी इन मैक्सिमाइजेशन टाइप.
सेकंड, इसे कैनोनिकल फॉर्म भी कहते हैं शायद, कैनोनिकल फॉर्म में था ना ये कि मैक्सिमा से होना चाहिए हमेशा, कैनोनिकल फॉर्म। सेकंड सेकंड ऑल बी आई मस्ट बी नॉन नेगेटिव, नॉन नेगेटिव। बी आई मीन्स व्हाट, जो आपके पास कॉन्स्टेंट, कॉन्स्टेंट जो बनेंगे आपके पास है ना, ए एक्स लेस देन इक्वल टू हेयर जो बी आई है, दे मस्ट बी नॉन नेगेटिव। अगर ये नेगेटिव है तो यू विल मल्टीप्लाई बाय द माइनस साइन एंड कन्वर्ट इन टू पॉजिटिव, पॉजिटिव हो या जीरो हो, इसलिए नॉन नेगेटिव लिखा है। ये राइट हैंड साइड हमेशा आपकी मस्ट बी पॉजिटिव, यू कैन से जीरो या पॉजिटिव, इसलिए नॉन नेगेटिव है। दिस इज द सेकेंड स्टेप। थर्ड स्टेप, कन्वर्ट ऑल द इनइक्वालिटीज इनटू इक्वेशंस, इक्वेशंस है ना, आप इनइक्वालिटीज को इक्वेशन में चेंज कर लेंगे बाय यूजिंग सिलेक्ट वेरिएबल्स, क्योंकि जब प्रॉब्लम आपकी मैक्सिमाइज में हो गई तो यू विल बी हैविंग ऑल द इक्वालिटीज नॉर्मली लेस देन इक्वल टू, तो सिलेक्ट से या सरप्लस जैसा भी होगा प्रॉब्लम में डिसाइड करेंगे, उन्हें हम इक्वेशंस में चेंज करेंगे इनइक्वालिटीज को विद द हेल्प ऑफ सिलेक्ट एंड सरप्लस। यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ विद द हेल्प ऑफ सिलेक्ट एंड सरप्लस वेरिएबल्स, सिलेक्ट एंड सरप्लस वेरिएबल्स। ओके, फोर्थ स्टेप नाउ, फाइंड एन इनिशियल बेसिक फीजेबल सॉल्यूशन बाय पुटिंग एन माइनस एम वेरिएबल्स टू जीरो, है ना। अब जब आप ये सब कर चुकेंगे, व्हेन यू हैव कन्वर्टेड योर मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम इनटू मैक्सिमाइजेशन, देन ऑल द बीआई नॉन नेगेटिव, ऑल इक्वालिटीज आर इक्वेशन, देन फाइंड आईबीएफएस इनिशियल बेसिक फिजिकल सॉल्यूशन बाय पुटिंग एन माइनस एम वेरिएबल टू जीरो, ना वही जो हम करते थे बेसिक फिजिकल सॉल्यूशन के लिए, तो यू विल पुट एन माइनस एम वेरिएबल्स टू जीरो। अब इसे एन माइनस एम में किन वेरिएबल्स को हमें जीरो पुट करना है ये मैं आपको प्रॉब्लम में बताऊंगा। हम नॉर्मली उसे जीरो पुट करेंगे जिसका कोएफिशिएंट वन नहीं होगा, है ना, वो हम प्रॉब्लम में देख के बताएंगे। इनिशियली वी कंसीडर, इनिशियली वी कंसीडर बी, बी क्या थी आपकी याद है, जो आपके पास सिस्टम में ए था, ए वाज योर एन क्रॉस एम मैट्रिक्स, तो बी क्या होती थी, एम क्रॉस एम मैट्रिक्स, याद है, है ना। जैसे अगर आपका थ्री बाई थ्री की फॉर्म थी, थ्री बाई टू की, तो यहाँ पर बी क्या था, टू बाई टू की जितनी सब मैट्रिक्स हुआ करती थी, तो वी कंसीडर बी एज एन आइडेंटिटी मैट्रिक्स, एज एन आइडेंटिटी मैट्रिक्स। तो ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स आपकी जब ही आएगी जब आप प्रॉब्लम में सिलेक्ट वेरिएबल्स के कोएफिशिएंट जो है वो आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनाएंगे, क्योंकि उनका कोएफिशिएंट वन होगा हमेशा जब आप ऐड कर रहे होंगे प्लस एस वन प्लस एस टू। तो हम ऐसे एन माइनस एम वेरिएबल्स को जीरो पुट करेंगे कि जो आइडेंटिटी मैट्रिक्स बना रहे हैं उनके कोएफिशिएंट जो है जीरो ना हो। सो वी कंसीडर बी एज एन आइडेंटिटी मैट्रिक्स, दैट मीन्स बी शुड बी आई टू गेट। इससे क्या होगा, हमें शुरू का जो इनिशियल बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन है वो इजीली मिल जाएगा, एक्स बी इज इक्वल टू सिंपल बी इनवर्स बी करने से, क्योंकि बी आइडेंटिटी मैट्रिक्स है तो आपको इनिशियली सॉल्यूशन आराम से मिल जाएगा, ये बी इनवर्स बी जो हमने लास्ट प्रॉब्लम में किया था। एंड पुट इट इन द फर्स्ट कॉलम ऑफ द टेबल, टेबल एक बनाएंगे जो मैंने टेबल बनाई थी लास्ट टाइम लास्ट क्लास में, जो स्टूडेंट नहीं थे उनको प्रॉब्लम नहीं, अभी फिर मैं बताऊंगा उसको, दोबारा टेबल बनाऊंगा नई प्रॉब्लम लेके, तो वहां पे ये स्टेप्स आपके समझ में आ जाएंगे। जिन लोगों ने लास्ट क्लास में लास्ट प्रॉब्लम समझ ली थी उन्हें स्टेप समझ में आ रहा होंगे इजीली, कि हमने फर्स्ट कॉलम टेबल का बनाया था, फर्स्ट कॉलम में आपके पास एक्स बी जो थे वो क्या होते थे, बेसिक वेरिएबल्स। तो बेसिक वेरिएबल्स कौन से होते हैं, जो एन माइनस एम करके जो रिमेनिंग एम वेरिएबल्स बचे उनको हमने फर्स्ट टेबल में रखा, उसकी वैल्यू जो निकल के आएगी इस तरीके से वो रख देते थे। ओके,
Now, next step, for fifth step, compute the net evaluation. Compute the net evaluation. इसका फॉर्मूला क्या था जो हम निकाल रहे थे? नेट इवोल्यूशन डेल्टा जे, याद है? यस सर. ZJ माइनस CJ कह सकते हो ना, वेयर J इज 1 टू N, जितने भी आपके पास वेरिएबल्स होंगे. ये हम डेल्टा जे निकालते हैं, इट इज कॉल्ड नेट इवोल्यूशन, है ना. जहां पे CJ, ZJ क्या होता है? CB इसका था, CBXJ. यस, CB YJ माइनस CJ लिख देता हूं ना. जाके पास CB का मतलब कि बेसिक वेरिएबल जो लिए हैं उनके जो कोएफिशिएंट है ऑब्जेक्टिव फंक्शन में. YJ का मतलब कॉलम था आपका, Y1, Y2 जो भी, और CJ का मतलब वही इसकी वैल्यू ऊपर जो हम लिखते थे, ये वैल्यू हमने निकाली थी. अब यहाँ पर आपके पास टू केस विल अराइज हियर. फर्स्ट केस, नाउ यू हैव फर्स्ट, तो फिफ्थ के में ही फर्स्ट लिख रहा हूँ मैं ये. फर्स्ट केस इफ ऑल डेल्टा J ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, then no need to proceed, है ना, then we get an optimum solution. अगर all delta j zero आगा यहाँ पे positive first step में आपके पास, तो we get an optimal solution. ठीक है, ये जो आपका IBFS है यही optimal solution हो जाएगा, no need to proceed further, यही रुक जाएंगे हम पर, no need to proceed further. लेकिन सेकंड स्टेप अगर डेल्टा जे आपका जीरो ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो नहीं है, सेकंड इफ कोई भी डेल्टा जे आपका लेस देन आ गया, एटलीस्ट वन, इनसे इफ एटलीस्ट वन डेल्टा जे इज लेस देन जीरो, देन वी प्रोसीड ऑन द, देन प्रोसीड ऑन द सेकंड नेक्स्ट स्टेप. क्योंकि अगर डेल्टा जे नेगेटिव है तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपके पास अभी ऑप्टिमल सॉल्यूशन नहीं मिला. तो इट मींस व्हाट कि जो आपके बेसिक वेरिएबल्स आपने कंसीडर करे थे पीछे m, है ना, जो हमने इनिशियल बेसिक वेरिएबल्स लिए थे, उन वेरिएबल्स में से हम अब दूसरी चॉइस लेंगे. जैसे पीछे बेसिक फिजिकल सॉल्यूशन में करते थे जहाँ पास n, c, m चॉइस हुआ करती थी, तो अपने एक टेबल लिया, फिर दूसरा, फिर तीसरा, उससे तीन वैल्यू निकल आती थी जो हमने प्रॉब्लम करी थी. तो हेयर ऑल्सो बिकॉज डेल्टा जे नेगेटिव आ रहा है, इसका मतलब कि वी हैव टू चेंज वन बेसिक वेरिएबल. तो एक न्यू बेसिक वेरिएबल हमें चाहिए और पुराना कोई हटाना होगा, उसके लिए क्या स्टेप है, है ना. सो इफ देयर आर, फर्स्टली वी विल चेक कि नेगेटिव कितने हैं. इफ देयर आर मोर देन वन नेगेटिव, इफ देयर आर मोर देन वन नेगेटिव डेल्टा जे, है ना, एक से ज्यादा है तो क्या देखते थे भाई, देन choose the, क्या लेंगे, most negative लेंगे, है ना, of them, जो उनमें सबसे ज्यादा negative होगा उसको choose करेंगे, वो ही आपका क्या होगा, that variable will actually enter the basis, है ना, जो most negative हुआ उसका corresponding वो हम choose कर लेंगे. हमने उसे मान लिया let it will be, अगर हमने मान लिया सम आर है, तो मोस्ट नेगेटिव वाला वेरिएबल क्या हुआ, इंटर करेगा सर. हाँ, इट का मतलब इसके करस्पॉन्डिंग, या ये लिख दो देन द करस्पॉन्डिंग, देन द करस्पॉन्डिंग वेरिएबल. जैसे आपके मान लो डेल थ्री आया, तो डेल थ्री के करस्पॉन्डिंग वाई थ्री होगा या एक्स थ्री, वो एंटर करेगा. देन द करस्पॉन्डिंग वेरिएबल विल एंटर टू द बेसिस, बेसिस में एंटर कर जाएगा जो हमारा एक्स बी है, है ना. अब इसमें ये होगा कि जो मोस्ट नेगेटिव था उसके करस्पॉन्डिंग हम कॉलम देखेंगे. सपोज आपने कहा से इट इज सम आई इज इक्वल, जे इज इक्वल टू आर आ रहा है आपका, तो आर एंड आर विल एंटर द बेसिस ना, डेल्टा जे के लिए जे अगर आ रहा है इसमें. लेकिन एक केस ये हो सकता है कि इफ ऑल वाई आई आर लेस देन इक्वल टू जीरो, मतलब कि ये जो आपके पास आर है
वेरिएबल नेगेटिव आया, इसके करस्पॉन्डिंग जो कॉलम में वैल्यूज हैं ये सारी अगर नेगेटिव है देन देयर इज एन अनबाउंडेड सॉल्यूशन, देन देयर इज अनबाउंडेड सॉल्यूशन, अनबाउंडेड सॉल्यूशन हो जाए कब आएगा भी बात समझ में आई। जैसे आपके पास मान लीजिए नेगेटिव वैल्यू -10 आ रही थी, ठीक है, और इसके करस्पॉन्डिंग जो वैल्यूज हैं ये सब माइनस में हो, अगर -2 -3 माइनस, अगर ये सब नेगेटिव हैं तो क्या प्रॉब्लम होगी कि आपका जो मिनिमम रेशियो होता था, मिनिमम रेशियो में क्या रेस्ट्रिक्शन थी, सी बी अपॉन वाई जे में ये सारे क्या होने चाहिए थे, पॉजिटिव, मैंने बताया था, है ना। अगर ये सारे नेगेटिव आ गए तो आप मिनिमम रेशियो कैलकुलेट नहीं कर सकते, यानी कि यू कैन नॉट फाइंड योर लीविंग वेरिएबल। उस केस में क्या होता है, ये अनबाउंडेड सॉल्यूशन, ध्यान रखना है। कब होगा ये, व्हेन यू आर गेटिंग द मोस्ट नेगेटिव वैल्यू और उसके करस्पॉन्डिंग सारे वाई आई आर जो ये एंट्रीज है ये क्या है सब अगर नेगेटिव है, negative. तो वो हमारा अनबाउंडेड सॉल्यूशन हो जाएगा, बिकॉज वी कैन नॉट फाइंड द मिनिमम रेशियो हियर, और मिनिमम रेशियो नहीं निकाल सकते तो यू कैन नॉट फाइंड योर लीविंग वेरिएबल, सो दैट इज कॉल्ड अनबाउंडेड सॉल्यूशन इन द सिंप्लेक्स मेथड, इट इज अ कंडीशन फॉर अनबाउंडेड सॉल्यूशन। प्रॉब्लम लूंगा मैं इसकी, वहां एक्सप्लेन करूंगा, कीप इन माइंड। सेकंड, इफ एट लीस्ट वन वाई आई आर ग्रेटर देन जीरो, मान लो कोई एक पॉजिटिव है ना, कोई भी एक अगर पॉजिटिव है तो सॉल्यूशन एग्जिस्ट करेगा, मान जैसे एक भी अगर पॉजिटिव है, देन द करस्पॉन्डिंग वाई आर enters the faces yb na enters the basis, ये जो हमने enter यहाँ लिख देता पहले enter, तो वो enter जब ही करेगा जब ये चीज hold हो रही होगी, ध्यान रखना, है ना। यहाँ पर आप enter अभी कराएंगे लेकिन सारे negative है तो enter नहीं हो सकता, तो enter होने के लिए actually आपको पहले ये चीज check करनी पड़ेगी कि all y are greater than zero, तब ये enter होगा। जो मैंने स्टेप यहाँ लिख दिया था वो स्टेप एक्चुअली इस स्टेप के बाद आएगा, ठीक है, कि पहले सारे पॉजिटिव हों तभी हम एंटर कराएंगे। नाउ वी विल फाइंड मिनिमम रेशियो, है ना, जब एक एंटर कर रहा है तो हाउ टू फाइंड लीव, तो सेकंड स्टेप है आपका, नेक्स्ट स्टेप, कंप्यूट द मिनिमम रेशियो। नाउ कंप्यूट, सर जी बताइए सर, इसमें एट लीस्ट वन लिखा है वाई आई आर ग्रेटर देन जीरो, जी जी, अगर कोई एक भी पॉजिटिव हुआ ना तो फिर हम मिनिमम रेशियो निकाल सकते हैं ना। मिनिमम रेशियो के लिए क्या होना चाहिए आपके पास फॉर्मूला, मिनिमम रेशियो ये बताया था मैंने आपका एक्स बी आई अपॉन वाई आई आर, वेयर वाई आर ग्रेटर देन जीरो, ये मिनिमम रेशियो का फॉर्मूला था, आई इज रनिंग फ्रॉम वन टू एम। तो अगर एक भी पॉजिटिव है मान लो, तो इसका मतलब ये हुआ कि मिनिमम रेशियो हम सिर्फ इसी का निकालेंगे और जो ये मिनिमम रेशियो आएगा यही आपका लीव कर जाएगा, है ना, ठीक है सर, और ये एंटर कर जाएगा। अगर कोई लीव नहीं कर रहा है तो वी कैन नॉट एंटर, तो इसलिए पहले हम देखेंगे कि सारे नेगेटिव तो नहीं आ रहे, अगर सारे नेगेटिव आ गए तो कोई लीव ही नहीं करेगा, कोई लीव नहीं करेगा तो फिर ये एंटर नहीं कर सकता, है ना, इसलिए मैंने लिखा है कि अगर एक भी आ गया तो फिर ये हो गया कि ये वाला वैल्यू अब निकल जाएगा, इट विल लीव तो इट विल एंटर। तो हमने मोस्ट नेगेटिव निकाल लिया, फिर वी विल फाइंड मिनिमम रेशियो। मिनिमम रेशियो में रेस्ट्रिक्शन होती है कि वाई आर शुड बी पॉजिटिव, ये जो वाई आई आर का मतलब ये वाला है ना, तो ये जो भी आपका आएगा इसके करस्पॉन्डिंग आपका वो निकल जाएगा। तो देन उन्हें मान लिया लेट इट इज कमिंग सम एक्स बी के अपॉन वाई के आर, ये नोटेशन है वाई के आर, क्योंकि आपके पास ये मैट्रिक्स बन रही है तो कॉलम और रो की टाइप के एंट्रीज है इसलिए ऐसे लिखा हुआ है। तो कोई है कि मिनिमम रेशियो आ गया, बी द मिनिमम रेशियो, जैसे इसमें आपके पास थर्ड वाला आ गया तो ये जिसके करस्पॉन्डिंग होगा वेरिएबल यहाँ पर वाई थ्री एक्स थ्री यही आपका लीव कर जाएगा। जैसे यहाँ पर अगर वाई के आर आ गया तो वाई के विल देन वाई के विल लीव द बेसिस, लीव द बेसिस जो हमने बेसिस एक्स भी बनाई है यहाँ पर। तो ये एंट्रिंग न्यू एंट्रिंग वेरिएबल मिल गया आपको नो मोस्ट नेगेटिव के करस्पॉन्डिंग, और ये लीविंग वेरिएबल मिल गया आपको जो मिनिमम रेशियो करस्पॉन्डिंग है। तो इस तरीके से आपके पास ये प्रोसेस चलता रहेगा, है ना। अब इसमें क्या होगा कि जो आपका कॉमन एलिमेंट आ जाएगा इसे हम लीडिंग एलिमेंट कहते हैं, द करस्पॉन्डिंग द करस्पॉन्डिंग एलिमेंट
वाई के आर मान लीजिए, जो वाई के आर का मतलब kth आपके पास रो है, आर कॉलम है, इज द लीडिंग एलिमेंट, इसको पाइवट एलिमेंट भी कहते हैं, लीडिंग और पाइवट एलिमेंट ऑफ द टेबल। ओके, नेक्स्ट स्टेप क्या है भैया? पाइवट एलिमेंट को हम क्या करते हैं फिर, क्या करते थे पाइवट एलिमेंट को? डिवाइड करके इसको, नहीं वन बनाते थे, है ना? पाइवट एलिमेंट वन बनेगा, उसके करस्पॉन्डिंग एंट्री जीरो, यानी कि इसको हमें एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स से कॉलम बनाना है। तो कन्वर्ट द लीडिंग एलिमेंट टू यूनिटी, जो भी लीडिंग एलिमेंट होगा उससे डिवाइड कर देंगे पूरी रो में। तो कन्वर्ट द लीडिंग एलिमेंट टू यूनिटी एंड ऑल अदर एलिमेंट्स टू एंड ऑल अदर एलिमेंट्स इन इट्स कॉलम, इन इट्स कॉलम टू जीरो, है ना? ये तो करते थे कि जो आपका लीडिंग एलिमेंट आया उसको हमने वन बना लिया, बाकी सबको जीरो बना देंगे। कैसे बनाएंगे? ये आपकी मैट्रिक्स कैलकुलेशन है कि जो भी कॉफिशियंट होगा उसके टाइम्स मल्टीप्लाई करके माइनस कर दिया, आर टू माइनस आर थ्री एंड सो ऑन। तो वो आपके पास लीडिंग एलिमेंट वन हो, बाकी सब जीरो हो। जब ये स्टेप हो जाएगा तो फिर से हम वी विल गो टू स्टेप फाइव, गो टू स्टेप फाइव। स्टेप फाइव क्या था आपका? चेकिंग योर वॉट डेल्टा जे सर। हाँ, डेल्टा जे, है ना? नेट एवोल्यूशन। हाँ, दैट मीन्स कैलकुलेट डेल्टा जे। और फिर वही चीज कि अगर डेल्टा जे पॉजिटिव है तो सही है, वी गेट द आंसर। अगर नहीं है तो अगेन वी विल रिपीट दिस प्रोसीजर, है ना? तो गो टू स्टेप फाइव, कैलकुलेट डेल्टा जे, है ना? एंड रिपीट द प्रोसीजर, रिपीट द प्रोसीजर अंटिल एन एंड ऑप्टिमम सॉल्यूशन, अंटिल एन ऑप्टिमम सॉल्यूशन एग्जिस्ट और एन अनबाउंडेड सॉल्यूशन एग्जिस्ट। हो सकता है कि किसी स्टेप पे अनबाउंडेड ही आ जाए आपके पास, सारे वाई जे निगेटिव आ जाए, तो कोई ना कोई रिजल्ट निकल कर आएगा, या तो अनबाउंडेड सॉल्यूशन आ रहा होगा या आपके पास सारे डेल्टा जे पॉजिटिव आ जाएंगे, है ना? समझ में आ गई बात? ये आपके yes, sir. ये स्टेप्स हैं जो हमने लास्ट टाइम प्रॉब्लम में किए थे। मैं अगेन एक प्रॉब्लम दे रहा हूँ, यहाँ पर एक नोट है, इफ द नेट इवेल्युएशन डेल्टा जे, जो आपका जेड जे माइनस सी जे है, दिस इज इक्वल टू जीरो करस्पॉन्डिंग टू नॉन बेसिक वेरिएबल, corresponding to non-basic variable, then an alternative optima, alternative basic solution actually, alternative basic solution exist. अगर आपके पास ऐसा केस है जिसमें डेल्टा जे आपके पास जीरो आ रहा है करस्पॉन्डिंग टू व्हाट, करस्पॉन्डिंग टू नॉन बेसिक वेरिएबल, है ना? तो आपका ये केस है अल्टरनेटिव ऑप्टिमा, अल्टरनेटिव बेसिक सॉल्यूशन का। जैसे वहां पर अल्टरनेटिव ऑप्टिमा होता था कि यू आर गेटिंग टू ऑप्टिमम वैल्यू एट द सेम, टू ऑप्टिमम वैल्यू एट डिफरेंट पॉइंट्स, तो उसमें हमारे पास क्या होता था, अल्टरनेटिव ऑप्टिमा कराता था। वो यहाँ पर कब होगा? जब डेल्टा जे जीरो आ जाए करस्पॉन्डिंग टू नॉन बेसिक वेरिएबल। ये मैं लास्ट टाइम प्रॉब्लम कराई थी आपको, चलो मैं दोबारा उस प्रॉब्लम को ले लेता हूँ। ये प्रॉब्लम नंबर आपकी 411 है, पेज नंबर 100 पर। दिस प्रॉब्लम आई हैव ऑलरेडी डन इन द लास्ट क्लास। दिस प्रॉब्लम इज ऑफ अल्टरनेटिव ऑप्टिमा, से मैं रिकॉल कर दे रहा हूं एक बार, बल्कि मैंने इसे डिस्कस कर लिया था पूरा प्रॉब्लम को लास्ट क्लास में। क्यों भाई, बताइए स्टूडेंट्स। यस सर।
वहां पर मैंने आपको इसका अल्टरनेट ऑप्टिमम निकाल के दिखा दिया था, वो आप स्लाइड्स देख लीजिएगा, तो वहां पर आप देखेंगे कि इट वाज गिविंग यू अल्टरनेटिव ऑप्टिमम। इसका मतलब क्या है जो मैंने बताया, मैं आपको टेबल दोबारा बनाता हूँ फिर समझाऊंगा इस चीज को। तो उसके लिए आई विल टेक अनदर प्रॉब्लम, एक और प्रॉब्लम ले लेते हैं, वो ज्यादा अच्छा रहेगा। क्यों भाई विलास बताओ? जी सर, उसमें एक्सप्लेन करता हूँ जो स्टूडेंट्स जी सर दूसरी ले लीजिए या जिन्होंने नहीं समझा भूल गया हूँ। आई एम टेकिंग डिफरेंट प्रॉब्लम, मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम। मिनिमाइज जेड इज इक्वल टू एक्स वन माइनस थ्री एक्स टू प्लस टू एक्स थ्री सब्जेक्ट टू द कॉन्स्टेंट। ये एक मिनिमाइजेशन की प्रॉब्लम है, सब्जेक्ट टू द कॉन्स्टेंट थ्री एक्स वन माइनस एक्स टू प्लस टू एक्स थ्री लेस देन इक्वल टू सेवन माइनस टू एक्स वन प्लस फोर एक्स टू लेस देन इक्वल टू ट्वेल्व एंड माइनस फोर एक्स वन प्लस थ्री एक्स टू प्लस एट एक्स थ्री लेस देन इक्वल टू टेन। ये एक प्रॉब्लम आपको गिविन है एंड इट इज ऑल्सो गिविन दैट दे आर सेटिस्फाइंग द फिजिबिलिटी कंडीशन। ओके, सो यू नो दिस इज अ मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम, है ना? थ्री की डिसीजन वेरिएबल्स की। ऑफ कोर्स दिस प्रॉब्लम आई कैन नॉट सॉल्व बाय ग्राफिकल मेथड, आई हैव टू यूज सिंप्लेक्स मेथड। सो फर्स्ट स्टेप इज व्हाट ऑलवेज कन्वर्ट द प्रॉब्लम इनटू मैक्सिमाइजेशन प्रॉब्लम। तो आई विल राइट, लेट अस सपोज मैक्सिमाइज ऑफ जेड स्टार, है ना, स्टार न्यू प्रॉब्लम बना रहे हैं माइनस करके, क्या हो जाएगा? इसको पूरे को माइनस में लिख दो और ध्यान रखना आंसर में जो लास्ट में जो आंसर आएगा उसको भी वी विल मल्टीप्लाई बाय माइनस साइन। तो मैक्सिमाइज जेड स्टार लिखेंगे हमेशा, इट विल बिकम माइनस एक्स वन, है ना, इसका माइनस कर देंगे माइनस एक्स वन बताइए प्लस थ्री एक्स टू माइनस टू टू एक्स थ्री एक्स थ्री। ओके, ये हो जाएगा माइनस करके मैक्सिमाइजेशन में लिख दिया हमने, फर्स्ट स्टेप जो था आपका एल्गोरिथम का। नाउ ऑल द लेस देन इक्वल टू है, सारे बी आपके पॉजिटिव हैं, अगर ये कोई भी निगेटिव होता तो मैं माइनस से मल्टीप्लाई करके पॉजिटिव बनाता। लकीली यू हैव ऑल द बी आईज आर पॉजिटिव, तो वन स्टेप इज ऑलरेडी देयर डन, है ना। सो नाउ आई विल कन्वर्ट ऑल द इनइक्वलिटीज इनटू इक्वलिटीज। स्टेप थ्री क्या था आपका? कन्वर्ट ऑल द इनइक्वलिटीज इनटू इक्वलिटीज, स्टेप टू या थ्री जो भी था। सो इस इक्वलिटीज में चेंज कर लो, तो क्या यूज करना पड़ेगा हमें? वी हैव टू यूज द सिलेक्ट वेरिएबल्स क्योंकि लेस है ना। सो यू विल हैव 3x1 minus x2 plus 2x3। अब आई कैन राइट प्लस, न्यू वेरिएबल है तो इसे मैंने बताया था ये y से नोटेट कर रहे हैं कि न्यू वेरिएबल है, तो क्योंकि थ्री वेरिएबल्स ऑलरेडी यूज हो चुके हैं तो मैंने y4 लिख दिया इसको, या आप चाहे तो s1 s2 भी लिख सकते हैं। प्लस y4 इज इक्वल टू 7, ये ध्यान रखना है सिलेक्ट वेरिएबल है। सिमिलरली माइनस 2x1 प्लस 4x2 प्लस y5, क्योंकि यहाँ पे भी न्यू वेरिएबल ऐड करना है आपको, सिलेक्ट वेरिएबल इज इक्वल टू 12 एंड माइनस 4x1 प्लस 3x2 प्लस 8x3 एंड हियर न्यू वेरिएबल प्लस y6 इज इक्वल टू 10। ओके, और जो यहाँ पर आपके पास ये सिलेक्ट वेरिएबल्स आएंगे इनके कोएफिशिएंट्स हम यहाँ पर क्या लेते हैं? 0 इंटू y4, 0 इंटू y5, 0 into y6। ये ध्यान रखना कि because they are just select variables, they don't have any effect on the objective of the function. लेकिन हमें सॉल्व करने के लिए इसके कोएफिशिएंट चाहिए, तो मैं यहाँ पे 0 के साथ इसे ऐड कर दूंगा, 0 into y4, 0 into y5, 0 into y6। ध्यान रखना, you can write where y4, y5, y6 all are positive of course are the select variables, select variables. Okay, so now I will construct a table. So agar aap dekhe yahan par, you have got six variables, n is equal to 6 and m is equal to 3. So 6 minus 3, yani ke 3 variables ko aapko kya karna hoga? Put to be 0, hai na? So kaun se 3 variables 0 put karenge yahan pe hum? X1, X2, X3. Yes, है ना? As I told you, के initially we try to find a initial basic feasible solution where B is an identity matrix. अगर आप इसको identity matrix form में लिखेंगे here, this matrix is what?
अगर मैं इसे मैट्रिक्स में लिख दूं सिस्टम इक्वेशन को, तो यू हैव 1 -1 2 1 0 0 -2 4 0, और ये आपके पास कितना है 0 और 0 1 0, एंड लास्ट इज -4 3 8 0 0 1. ये तो है मैट्रिक्स. सर पहला एलिमेंट सर 3 नहीं होगा? हैं पहला एलिमेंट 3 3, हाँ 3 होगा, सॉरी 3 होगा, यस ओके. तो ये आपके पास, दिस इज द मैट्रिक्स व्हिच यू हैव नाउ. तो यहाँ पे यू कैन सी कि ये आपके पास आइडेंटिटी मैट्रिक्स मिल रही है, हमें दिख रहा है साफ साफ. दिस इज योर आइडेंटिटी मैट्रिक्स. इट विल बी गेटिंग व्हेन यू आर पुटिंग x1 x2 x3. तो एज आई टोल्ड यू कि हमेशा इनिशियली जो आपके बेसिक वेरिएबल होंगे वो हमेशा सिलेक्ट वेरिएबल्स आ जाएंगे, क्योंकि इनका कोएफिशिएंट हमेशा 1 होता है. ओके तो ये आपके पास मैट्रिक्स फॉर्म में ये है. तो द इनिशियल बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन द IBFS कैसे मिलेगा आपको? यू विल पुट x1 = x2 = x3 = 0. तो इनिशियल बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन क्या होगा आपके पास जब 0 0 हो गया? सिंपल आई y4 इज 7 y5 इज 12 एंड y6 इज 10, है ना. ये हमें इजीली मिल गया, कुछ कैलकुलेट करने की जरूरत ही नहीं पड़ी, क्योंकि इसके कोएफिशिएंट 1 थे. दिस इज योर IBFS. नाउ आई विल कंस्ट्रक्ट द टेबल. टेबल क्या होगा आपके पास? इनिशियल टेबल जो आपको मैंने उस दिन बनाई थी, इट इज योर इनिशियल टेबल. रफ हैंड से बना रहा हूं मैं. तो एंट्रीज क्या हो जाएंगी? यू विल बी हैविंग द एंट्रीज. एंट्रीज चलो मैं कलर से लिख देता हूँ. सीवी फर्स्ट एंट्री, रिमेंबर है ना. एंड वाईबी, वाईबी का मतलब क्या था? योर बेसिक वेरिएबल्स. एक्सबी मींस इट्स वैल्यूज, है ना. एंड देन हियर यू विल राइट ऑल द वेरिएबल्स x1 x2 x3 y4 y5 y6. ओके यस सर. और ये क्या था? मिनिमम रेशियो. लास्ट स्टेप मिनिमम रेशियो, इसको आपको कैलकुलेट करना है बाय दैट फॉर्मूला जो मैंने लिखा था. सो नाउ लेट अस स्टार्ट राइटिंग द एंट्रीज. एंट्रीज लिखते हैं इसकी. चलो तो सीबी विल बी व्हाट बताओ? सीबी का मतलब, और ये ऊपर एक सीजे होता था, सीजे. तो सबसे पहले हमने बेसिक वेरिएबल्स लिखे. बेसिक वेरिएबल्स क्या हैं आपके अभी? y4 y5 y6, ठीक है. इसकी वैल्यूज क्या निकल के आई आपके पास? 7 12 10. एंड व्हाट इज द कॉस्ट वैल्यू? 0 0 0, है ना. अभी जो हमने पीछे लिखी थी वही तो है. यस सर, 0 0. यार ये परेशान करता है. चलो सो नाउ, और सीजे क्या था? सीजे था आपका ऑब्जेक्टिव फंक्शन में वैल्यूज थी. क्या थी वो? -1 3 -2 0 0 0. ओके, ये ऑब्जेक्टिव फंक्शन में जो कोएफिशिएंट्स थे इसके, बताइए. बढ़ूं आगे? बढ़ूं? यस सर. चलो नाउ आई विल टेक ये एंट्री आपकी पूरी वही हो गई जो मैट्रिक्स बनी थी अभी. 3 -1 2 1 0 0 -2 4 0 0 1 0 -4 3 8 0 0 1. ओके, ये वही टेबल बिल्कुल इनिशियल आपका. नाउ आई विल टेक नेक्स्ट स्टेप इज व्हाट? योर डेल्टा जे, है ना. डेल्टा जे क्या बताया था? जेड जे माइनस सी जे. डेल्टा जे क्या होता है? यहाँ लिख रहा हूँ मैं, बाद में रेस कर दूंगा. तो डेल्टा जे वाज जेड जे माइनस सी जे. जेड जे क्या था सर? सर हाँ बताइए सर. -1 यही सब आ जाएगा सर. -1 3 -2. यस, यहाँ पर फर्स्ट स्टेप होगा इसी का माइनस साइन आ जाता है. ये आप देख सकते हैं जब सी बी इंटू करेंगे, है ना. थोड़ा एक्सप्लेन कर दूंगा जो फर्स्ट टाइम हो कभी. तो 0 × ये सी बी आपके पास हो जाएगा एक्चुअली 0 0 0. और वाई जे का मतलब इट्स कॉलम. यहाँ पर वाई वन है आपका, तो यह है 3 -2 4 और -CJ. तो -CJ का मतलब कितना है? -1 3 -2.
तो फर्स्ट स्टेप में आपके पास इस ऊपर वाले रो की नेगेटिव आ जाती है बस, वन माइनस थ्री टू जीरो जीरो जीरो। ओके, ये सी बी ऐसे निकाल लेंगे आप सी बी वाई जे माइनस सी जे करके, इज इट क्लियर। अब यहाँ पर यू आर गेटिंग ओनली वन नेगेटिव वैल्यू, ये मोस्ट नेगेटिव है, तो इसका मतलब क्या हुआ, इट विल बी एंटर द बेसिस, है ना। मतलब डेल जे में अगर आपके पास सारे पॉजिटिव आ जाते तो यू गॉट द आंसर, लेकिन यहाँ पर सारे पॉजिटिव नहीं है, यू गॉट ओनली वन नेगेटिव, तो माइनस थ्री इज द नेगेटिव, तो इट मीन्स वॉट दिल माइनस थ्री मीन्स एक्स टू विल एंटर द बेसिस हियर। ओके, एंड आई विल फाइंड नाउ मिनिमम रेशियो। देखो भाई टाइम कम रह गया है, तो इस प्रॉब्लम को मैं, क्योंकि मुझे अभी नेक्स्ट क्लास है, आज आपकी क्लास लेट शुरू हुई है नेट की वजह से, इस प्रॉब्लम को मैं नेक्स्ट क्लास में एक्सप्लेन करूंगा और शुरू से लेके चलूंगा। एक्चुअली एक प्रॉब्लम एक्सप्लेन करने में कम से कम 30 मिनट्स चाहिए हमें सिंप्लेक्स मेथड में, बिकॉज इट्स अ लेंथी मेथड। तो इस मेथड अभी यू जस्ट कीप इन माइंड ऑल द एल्गोरिथम, दिस प्रॉब्लम अगेन आई विल टेक इन द नेक्स्ट क्लास एंड देन आई विल एक्सप्लेन हाउ टू सॉल्व इट, इज इट क्लियर। ठीक है, और जिन लोगों को मैंने स्टेप्स बता दिए हैं ऑलरेडी, वो इसे अपने आप ट्राई करना, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना। ये प्रॉब्लम वैसे नोट्स में सॉल्व हुई भी है, बुक में भी सॉल्व है, तो अगर आप अपने आप सॉल्व कर लेंगे तो इट इज़ वेल एंड गुड, आपकी खुद प्रैक्टिस हो जाएगी अच्छी, है ना। इसमें आपके थ्री इटरेशन आएंगे, दो टेबल और बनेंगे अभी, देन फाइनली यू विल गेट द आंसर। इन द नेक्स्ट क्लास आई विल कंप्लीट दिस प्रॉब्लम। If you have any doubt, you can ask. वैसे तो टाइम ही नहीं बचा ज्यादा। क्यों अभिलाष? Yes sir. प्रॉब्लम को कंप्लीट करेंगे आप लोग, जिन लोगों ने प्रॉब्लम्स कर ली थी लास्ट क्लास वाली। Yes sir. मैं एक्सप्लेन करूंगा नेक्स्ट क्लास में इसे। ठीक है? Yes sir. चलिए फिर ठीक है।